इदा मतलब हो गया वा कि जेडी एरर है वो एक ता नेगेटिव है पहले वो राइट साइड पे था कितना मतलब अगर 45 बार लेते तो वो राइट साइड पे था हाँ वो फिर उसको और पांच घुमाया तो वो जीरो के साथ कौन साइड हो गया पर वो लेफ्ट पे चला गया हाँ तो ये पांच लाइन है कुछ फाइव इंटू लीस्ट काउंट कर लो पर नेगेटिव है ना हम ये जी ऑब्जर्व्ड रीडिंग है वो सबट्रैक्ट कर दो प्लस हो जानी है नेक्स्ट बोलो There are two vernier calipers, both of which have 1 centimeter divided with 10 equal divisions of the main scale. The vernier scale. If scale of photo money, right? Yeah, papa, brother, yeah. जेड़ा पुत पहला vernier caliper है C1. दो तीन चार तो एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस जीरो लाल वाली मैं लगता है उन्हें शो किया कोइंसाइड वाली है ना देखो एक ना हम आप वर्नियर कैलिपर वाले एक होर गल याद रखनी तुसी Okay.
ਵੀ ਪੂਰੀ ਵੈਲਿਊ ਨੋਟ ਕਰੀਏ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਬਣੀ 8, 2.8, 2.9, 3, 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 5, 6 ਹੈ ਨਾ 3.6 ਹੀ ਬਣੀ ਨਾ ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਬਣ ਗਈ ਪਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆ ਹਿੱਸਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਰੀਡਿੰਗ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਆ ਵਾਲੀ ਰੀਡਿੰਗ ਫਾਲਤੂ ਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਤੱਕ ਲੈਣੀ ਹੈ ਨਾ ਰੀਡਿੰਗ ਆਪਾਂ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਲੈ ਲਈਏ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਆ ਹਿੱਸਾ ਫਾਲਤੂ ਹੈ ਇੰਨਾ ਫਾਲਤੂ ਹੈ ਨਾ ਇਹਦੇ ਚ ਉਹ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਦਈਏ ਤਾਂ ਰੀਡਿੰਗ ਬਣ ਜੂ ਤੋ ਮਾਈਨਸ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो ए है 7 एक डिवीजन 7 डिवीजन है ना एक डिवीजन की वैल्यू कितनी है 1 वर्नियर स्केल आ जड़ी डिवीजन होती है इन वर्नियर स्केल डिवीजन कहते हैं ना आ जड़ी होती है मेन स्केल डिवीजन कहते हैं समझ आई गल कि नहीं ਇਦਾਂ ਹੀ ਇੱਥੇ ਆਓ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚੋਨੇ 7 ਵਰਨੀਅਰ ਸਕੇਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨਸ ਲੀ ਹੈ ਉਹ ਤੋਂ 2 ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਜੋ 3.6 ਤੱਕ ਹੈ ਉਹ ਪੂਰਾ ਲਿਆ ਬਟ ਇਸ ਵਿੱਚ ਤੋਂ ਆਗੇ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰ ਤੋਂ ਸਕੇਲ ਹੈ ਹੀ ਕਿਹੜੀ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਲਈ ਨਾ ਰੀਡਿੰਗ ਤੋ ਜੋ ਸਕੇਲ ਹੈ ਉਹ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਆਪਣੀ ਆਪਾਂ ਰੀਡਿੰਗ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਲੈਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਪੂਰੀ ਰੀਡਿੰਗ ਡਾਟਡ ਤੱਕ ਡਾਟਡ ਵਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਤਾਂ ਲੈਣ ਦੀ ਰੀਡਿੰਗ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੈ ਡਾਟਡ ਲਾਈਨ ਤੱਕ ਰੀਡਿੰਗ ਨੋਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਉਹੀ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਨਾ ਜਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਮੈਥਡ ਹੈ ਹੁਣ ਦੂਸਰਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਉੱਪਰਲੀ ਮੇਨ ਸਕੇਲ ਦੀ ਰੀਡਿੰਗ ਲੈ ਲਈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆ ਫਾਲਤੂ ਰੀਡਿੰਗ ਮਾਈਨਸ ਕਰਤੀ ਨਾ ਪਲੱਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਇਹ ਔਰ ਇਹਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ ਕੀ ਹੋ ਇਹਦੇ ਚ ਕਿਹੜੀ ਕੋਇਨਸਾਈਡ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਆਹੀ ਆ ਵਾਲੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਬਣੇਗੀ ਇੱਥੇ ਤੱਕ 3 ਹੈ 3.3 4 1 2 3 3.3 ਮਾਈਨਸ 1 2 3 ਤੇ 4 ਡਿਵੀਜ਼ਨਸ ਠੀਕ ਹੈ ਪਰ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲਾ ਪੋਰਸ਼ਨ ਹੈ ਇਹਦੀ ਵਰਨੀਅਰ ਸਕੇਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਭਣੀ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਕੇਸ ਚ 10 ਮੇਨ ਸਕੇਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨਸ 7 ਹੈ ਫਸਟ 10 ਵਰਨੀਅਰ ਸਕੇਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 9 ਮੇਨ ਸਕੇਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨ 9 ਮੇਨ ਸਕੇਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਵਰਨੀਅਰ ਸਕੇਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨ 0.9 ਮੇਨ ਸਕੇਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਮੇਨ ਸਕੇਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਕਿੰਨੀ ਹੈ 1 ਮਿਲੀਮੀਟਰ 0.9 ਇਨਟੂ 1 ਮਿਲੀਮੀਟਰ 0.9 ਮਿਲੀਮੀਟਰ 0.09 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਕੇਸ ਚ ਦੂਜੇ ਚ 10 ਇਕੁਅਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਕੋ 11 ਮੇਨ ਸਕੇਲ ਹਾਂ 10 ਵਰਨੀਅਰ ਸਕੇਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 11 ਮੇਨ ਸਕੇਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਤੋ 1 ਵਰਨੀਅਰ ਸਕੇਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਸੁਣੋ ਜਿਹੜਾ ਕੱਲ ਆਪਾਂ ਸਿੱਖਿਆ ਸੀ ਨਾ ਮੈਥਡ ਉਹਦੇ ਚ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਵਰਨੀਅਰ ਕਾਂਸਟੈਂਟ ਕਿੱਦਾਂ 1 ਮੇਨ ਸਕੇਲ ਮਾਈਨਸ 1 ਹੁਣ ਉਹ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਸਕਣਾ ਕਿਉਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਨੈਗੇਟਿਵ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਚ ਜਿਹੜਾ ਵਰਨੀਅਰ ਕਾਂਸਟੈਂਟ ਨੈਗੇਟਿਵ ਆ ਜਾਣਾ ਇਸ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਅਲੱਗ ਅਪਰੋਚ ਲਾਈ ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਅਪਰੋਚ ਲਾਈ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਲੱਗ ਸਕਦੀ
करके आ दोनों आ जानी है ना, फिर रेशियो ले लेनी है अपन, ये आर वन रीडिंग है, आर टू उसको लेना रेशियो। आ जाओगा मतलब ये चाप वर्नियर रीडिंग नु अलग तरीके नाल नोट करना भी सीखा हुआ और वो मेथड उदो फॉलो करना जो वर्नियर स्केल डिवीजन घट है तो मेन स्केल डिवीजन ज्यादा दे बराबर है ना, जो तो वर्नियर कांस्टेंट नेगेटिव आ रहा है उदो ये तरीका लगाया जा सकता है। आगे बोलो। कंसीडर अ वर्नियर कैलिपर इन व्हिच ईच 1 सेंटीमीटर ऑफ मेन स्केल is divided into 8 equal divisions and the screw watch with 100 divisions on its circular scale. In the vernier calipers, 5 divisions of the vernier scale coincide with 4 divisions of main scale, and in screw watch, 1 complete rotation of circular scale moves it by 2 divisions on linear scale. Then, फिर आना वर्नियर कैलिपर दे विच की है 1 centimeter. Each 1 centimeter of main scale is divided into 8 equal divisions. इतना मतलब समझे कि 1 main scale division है। आम तौर पे क्यों ना वा एक 0 centimeter तो बाद 1 centimeter के बीच 10 divisions होती हैं। ये देख के नहीं आवा। 8 ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਮੇਨ ਸਕੇਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਕਿੰਨੀ ਹੋ ਗਈ 1/8 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਨਾ। ਅੱਛਾ ਤੇ ਸਕ੍ਰੂ ਵਾਚ ਨੰਬਰ ਆਫ ਡਿਵੀਜ਼ਨਸ ਕੀ ਹੈ 100 ਹੁਣ ਚੱਲ ਅੱਗੇ ਇਨ ਵਰਨੀਅਰ ਕੈਪੀਲਰ 5 divisions of vernier scale coincide with 4 divisions of vernier scale. 5 vernier scale division coincide with 4 divisions of main scale. हाँ हाँ देखो ये तो मतलब 1 vernier scale division हो गई 4/5 तो vernier constant हो गया least count जड़ी है वो हो गई 1 main scale division minus तो 1/8 minus 1/4/5 × 1/8 तो आ बन गया ना। आगे चलो and in screw watch one complete rotation of circular scale moves it by 2 divisions on linear scale to pitch aa gayi ek rotation ch ek rotation ch ek rotation mein do divisions do main scale division hai theek hai pitch the least count aa gayi hai pitch by Then, if pitch of screw watch is twice the least count of vernier caliper, the least count of screw watch is. हाँ, अगर पहली ऑप्शन है, अगर पिच कितनी है? स्क्रू वॉच की पिच वर्नियर कैलिबर से डबल है। लीस्ट काउंट से डबल है सर। पिच ਜਿਹੜੀ ਪਿਚ ਹੈ ਨਾ ਸਕ੍ਰੂ ਵਾਚ ਦੀ ਉਹ ਇਹਦੀ ਵਰਨੀਅਰ ਕਾਂਸਟੈਂਟ ਨਾਲੋਂ ਮਤਲਬ 1/20 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਲੀਸਟ ਕਾਉਂਟ ਇਹਦੀ ਆਏਗੀ 1/2000 ਉਹ ਪਿਚ ਨੂੰ 100 ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਨਾ ਹੈ पिच कितनी दी थी उन्होंने लीस्ट काउंट नाल डबल मेन स्केल डिवीजन की उसमें डाउन में नहीं है मेन स्केल की लोड ही नहीं उन्होंने सीधा ही कहता पिच कितनी है इधर नालों वो तो रोटेशन
डेफिनेशन तो पता लगी ना, दो मेन स्केल डिवीजन हो क्यूबॉइड भी है, वर्नियर भी नहीं, उन्हें पिच की वैल्यू भी नहीं देती है, ओदी वर्नियर कांस्टेंट ना हो डबल है, तो ये है दूसरा ऑप्शन जी। If pitch of screw gauge is twice the least count of vernier caliper, the least count of screw gauge is 0.05. वो तो फिर थोड़ा इतना चलाना है ना काम सारा, है ना? C C option. Least count of linear scale of screw gauge is twice the least count of vernier caliper. Least count. ठीक बोलिए. Least count of linear scale of screw gauge. Screw gauge भी least count, main scale भी least count मतलब MSD. तो वो कितनी देती है? Twice the least count of vernier caliper. तो फिर pitch बन गई. Double होगी ना? तो फिर least count. है ना, ये गलत समझ नहीं पड़ी। और डी इफ लीस्ट काउंट ऑफ लीनियर स्केल ऑफ स्क्रू गॉज इज ट्वाइस द लीस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कैलिपर। अच्छा वो तो फिर हुई कुछ ही जाओ, दो ऑप्शन चले गए। देख लो कि ना करेक्ट मल्टीपल है एक्चुअली आंसर। यस दो आंसर भी सही हुआ रही है। डी आ जाएगा, चेक करना पड़ेगा ना चारों ऑप्शंस। नेक्स्ट बेटा, लीस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कैपिलर इज 0.1 मिलीमीटर, द मेन स्केल रीडिंग बिफोर द जीरो ऑफ वर्नियर स्केल इज 10 एंड द जीरोथ डिवीजन ऑफ द वर्नियर स्केल कोइंसाइड्स विद द मेन स्केल डिवीजन, गिवन दैट ईच मेन स्केल डिवीजन इज 1 मिलीमीटर, द मेजर्ड वैल्यू शुड बी एक्सप्रेस्ड एज। लगा पता? लीस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कैलिपर इज 0.1 मिलीमीटर। चलो आगे चलो, द मेन स्केल रीडिंग बिफोर द जीरो ऑफ वर्नियर स्केल इज 10, मेन स्केल रीडिंग बिफोर जीरो ऑफ वर्नियर स्केल इज 10, ठीक है 10, एंड द जीरोथ डिवीजन ऑफ वर्नियर स्केल कोइंसाइड्स विद द मेन स्केल डिवीजन, केडी जीरो ही जीरो एरर नहीं है।
मेरा मतलब वर्नियर स्केल रीडिंग है ही वो जीरो ही है ना ठीक है स्केल दे नंबर ऑफ डिवीजंस जिनिया कंप्लीट हो गई हैं उनु पिच ना मल्टीप्लाई करना प्लस जिनिया सर्कुलर डिवीजंस को इनसाइड हो रही हैं उनु लीस्ट काउंट
नहीं वो तो ऑप्शन होनी तो अंदर चार इधर जो ऑप्शन है नहीं कितना नुमेरिकल तो जो सिर्फ वैल्यू लिखनी होती है वो अननोन वैल्यू लिख के नाल इन मिलीमीटर है कि इन सेंटीमीटर x मतलब उन्हें लिखा होगा रीडिंग इज x सेंटीमीटर है या x मिलीमीटर है वो चेक्स करना ना नंबर वो दे अकॉर्डिंगली सेट कर लेना ठीक है तो ये ट्राई कर लो सो देखो बेटा हूँ ना थोनो मैक्सवेल्स इक्वेशंस बारे पता है ना है ना तो अपा पहली मैक्सवेल्स इक्वेशन लिख दिया ई डॉट डी एस इज इक्वल टू क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट दूसरी अपा मैक्सवेल इक्वेशन लिख दे यहाँ B dot ds is zero. तीसरी अपा लिख दे यहाँ sorry E dot ds is equal to a induced EMF वाली होती है ना minus d phi b by वही लगता है ना चौथी अपा लिख रहे हैं बी डॉट डी एल म्यू नॉट आई ये होंगे कंडक्शन करंट पर नाल आप इन करेक्टली किया ना डिस्प्लेसमेंट करंट तो डिस्प्लेसमेंट करंट की वैल्यू भी लिखते हैं एप्सिलॉन नॉट डी फाई ई बाय याद है ना तो जे वैक्यूम की गल करिए तो वैक्यूम च तो कंडक्शन करंट होना ही नहीं है ना कंडक्शन करंट फ्लो ऑफ चार्जेस करके तो जे चार्जेस आ गए तो वैक्यूम नहीं होया तो जे वैक्यूम है तो मैटर नहीं हो सकता तो वैक्यूम च क्योंकि कंडक्शन करंट जीरो होता तो आही इक्वेशंस की बन जानी है E डॉट ds इज q / epsilon नॉट B डॉट ds इज E dot dl is the B dot dl is mu not epsilon not d phi E by क्योंकि यहाँ तो zero है but ये भी value आपको फिट करती है तो ये ऐसी कहने हैं integral form of Maxwell's equation इंटेग्रल फॉर्म च लिखा ना तो इन डिफरेंशियल फॉर्म च लिखने लिए असी कई बार ना इधर बिहाफ ते भी प्रॉब्लम आ जाती है हूँ ना आप दो पोर्शंस बड़े इम्पोर्टेंट है साइड में ठीक है तो इनका रिजल्ट कितना लिखना होगा कल दस यार भी आई भी टर्म है लिखी है इनमें से कहने हैं डेल ऑपरेटर इधर वैल्यू बेसिक ए डिफरेंशियल है लिखांगे
है वो तो देखिए हमने एक मिनट एडी वी लोड नहीं पैनी आप मैं दसना कि लिख सकते हैं बी एक्स आई कैप प्लस वी वाई प्लस वी जेड तो है ना और क्योंकि एदा और एदा आपस आ रिलेशन है तो एदा मतलब आ तीन टर्म का रिलेशन है ना तीनों नाल है माइनस नाल तो आई कैप इक्वेट होनी है जे के नाल के वाली है ना तो आ नोट कर लिया तुसी आ पहले लिख लो एक्स्ट्रा इनफॉरमेशन नहीं है कई बार इधर भी हफ्ते सॉल्व करना आ सकता है सामने एप्सिलॉन नॉट होता है 1 बाय म्यू होता है तो वहां से हम कैंसिल नहीं कर सकते एप्सिलॉन नॉट 1 बाय म्यू नॉट थोड़ी करते हैं अच्छा वो सिर्फ रिलेट करने के लिए करते हैं एप्सिलॉन नॉट म्यू 1 बाय म्यू नॉट के दोनों हम मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक में जब हमने कन्वर्ट किया ना तो हमने ऐसे नहीं किया था कि जहां पे अद्दी का याद है ना C is equal to like C is equal to 1 over under root mu naught epsilon naught. पता लग गया ये relation. ये अपने vacuum वाली equation को differentiate करके लिखा है ना? हाँ vacuum वाली उच्च current वाला नहीं है portion. मतलब I know ये तो आ है. Vacuum वाली. ऊपर वाली Maxwell's equation है in general. नीचे वाली है वैक्यूम लई है मैक्सवेल्स इक्वेशन इंटीग्रल फॉर्म वो है डिफरेंशियल फॉर्म और वो जो जेड़ा डेल्टा वा डेल ऑपरेटर है ना वो दी वैल्यू अपन डिफरेंशिएशन दे नाल रिलेटेड है और वो मैं दसना पुत हां साइड होगी नोट लो जी अभी हो गई है हम जब अपन आ वाली वैल्यू इतने और आ वाली वैल्यू इतने पाके आई जे के कंपोनेंट्स
कोफिशिएंट्स इक्वेट करांगे तो आ बन जानी है उनकी इक्वेशंस। तो x के नाल x वाली y के नाल y तो y वाली है ना। हूं मैं ये गल समझाऊंगा तुम देखियो जे आप वाला फार्मूला चेक करिए क्योंकि और इको तरह की फॉर्म ही है बस ये है इतने जिथे ई एक्स है उत्थे बी एक्स आ जाना तो अकॉर्डिंगली मैं इनू लिख सकता बी जेड ओवर पर इतने हम आ दो टर्म भी मल्टीप्लाई हो रही है ना माइनस नहीं आना x y dt ठीक है। तो आ रिलेशंस इत्थों आए हैं और आ वाले रिलेशंस इत्थों आए हैं। जी हमने गल दसन लगा है कि एंटे वे नहीं रहने हैं रिलेशंस। देखो पुत्र तो अगर वो कहे इफ ईएम वेव इज प्रोपोगेटिंग along x-axis जितने ही उन्हें x-axis कहना ना ता चाहे electric field है तो चाहे magnetic field है उधर x component खत्म हो जाता तो जियो ने क्या होंडा कि wave is propagating along y-axis फिर ey से vy खत्म हो जाने जियो ने क्या होंडा अपनी wave is propagating along z-axis तो ez से vz जीरो हो जाने तो क्योंकि ये ट्रांसवर्स वेव है इस करके ओदा साहब हुन ठीक है। दूसरा एक का ई एक्स बी एक्स जीरो कर देने हैं दूसरा पुत्र बचिया की फिर ई वाई dy बच गया ez भी बच गया by भी बच गया तो bz भी बच जाएगा। तो जे उन्हें कितने भी कहता कि वेव जा रही है अलोंग x एक्सिस इलेक्ट्रिक फील्ड अलोंग y एक्सिस है मैग्नेटिक फील्ड अलोंग z एक्सिस है तो फिर ex0 bx0 तो सीधे ही इलेक्ट्रिक फील्ड क्योंकि वाई वाला है तो ई वाई कला रहना ई जेड भी जीरो और मैग्नेटिक फील्ड जेड वाला होने करके बी जेड नहीं मतलब नॉन जीरो बी वाई जीरो हो जाना। अच्छा पर अगली गल बोल कि जिहड़ा वाई है इसकी डिफरेंशिएशन सिर्फ केड़ी रहनी है विद रिस्पेक्ट टू एक्स वाली तो विद रिस्पेक्ट टू टी वाली तो इहदा मतलब आ भी जीरो जिहड़े कंपोनेंट्स रह भी जाने हैं उन्हां दी डिफरेंशिएशन मतलब उन्हां ने चेंज होना टाइम दे नाल ते डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन दे अकॉर्डिंगली ना कि बाकी दो कंपोनेंट्स तो इहदा मतलब आवी जीरो आवी
नहीं और इतना नजर आ रहा है कितने कितने खत्म हो गया फोर कितने आ गया ई एक्स इतने भी फोर कितने आ गया ई एक्स इतने भी बस तो बी एक्स फोर ये भी है अच्छा फिर ई वाई विद रिस्पेक्ट टू वाई नजर आ रहे हैं E y with respect to नहीं है ना मैं हाँ ठीक है सर इसमें तो कोई होगा नहीं क्योंकि ये सारे dx और dt के विद रिस्पेक्ट टू है हां भी ठीक है z के आ जीरो है और अभी अकॉर्डिंगली चेक करो अभी खत्म अभी खत्म आ होएगा इसका मतलब साढ़े को बोले ez by dx is equal to इक्विलेशन आगे माइनस माइनस खत्म हो गया ना अगे चार रिलेशन तो हुन ये एक्चुअली लक कह लो या जो भी कह लो इधर बिहाफ से जो भी न्यूमेरिकल आंदा हुआ वैसे तो नहीं आना चाहिए क्योंकि कंसेप्ट नहीं पढ़ते अपन ना बट कई बार वो आ जाते तो ये रिलेशन है ठीक है फिर चलो इन्ना हम कर लो